छोटे बच्चों की खांसी को दूर भगाने के लिए ये इलाज बहुत ही असरदार है और बहुत ही पुराना घरेलू उपाय है। इसके लिए हमें चाहिए जायफल और थोड़ा सा दूध और हमें चाहिए थोड़ा सा पानी। सबसे पहले हम एक साफ़ सिल ले लेंगे, उस पे हम जायफल को अच्छे से पानी डाल के घिस लेंगे। हमें जायफल बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी ही मात्रा में चाहिए, बस हमें इतना ही जायफल चाहिए। इसके बाद हम इसे एक चम्मच में निकाल लेंगे। ऐसे चम्मच में सारा अर्क निकालने के बाद हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा मिल्क। साथ दूध को मिक्स करके हम बच्चे को एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को दें। बच्चों की खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिल जाता है।